बोल दो सियापत राम चंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय। भाग छोटे अभिलाषु सिया रामा, बड़ करऊँ एक विश्वास सिया रामा। पई है सुख सुने सो जन रामा, सब खल करी है उपहास सिया रामा। जय जय सिया राम, सिया राम जय राम, जय जय राम, सिया राम जय राम, जय जय राम। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि इसे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट हंसी उड़ावेंगे। बोलो सियापत रामचंद्र की जय। कौन सो काज कठिन जग माही, जो नहीं होते ताते तुम पाही। खल परिहास हो हित मोरा, काक कहाई कल कंठ कटोरा। हसी है बक दादुर चत काही, हसी है मलिन खल बिमल बत काही। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कौवे तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मल वाले दुष्ट निर्मल बाणी को हंसते हैं। कबित रसिक न राम पद ने हूँ, तिन कह सुखद हास रसे हूँ। भाषा भनित मोर मति मोरी, हसी बे जोग हसे नहीं खोरी। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरे मेरी बुद्धि भोली है, इससे यह हंसने के योग्य ही है। हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं। प्रभु पद प्रीत न समुझनी की, तिन ही कथा सुन लागहि फीकी। हरि हर पद रति मति न कुतर की, तिन कहूँ मधुर कथा रघुबर की। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और ना अच्छी समझ ही है, उनको यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्री हरि भगवान विष्णु और श्री हर भगवान शिव के चरणों में प्रीत है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, जो श्री हरि हर में भेद की या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते, उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। बोलो सियापत राम चंद्र की जय। राम भगत भूषित जिए जानी, सुनी है सज्जन सराही सुबानी। राम भगत भूषित जिए जानी, सुनी है सुज्जन सराही सुबानी। कबि न हो नहीं बचन प्रिबीनु, सकल कला सब विद्याहीनु। सज्जनगण, इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ, ना वाक्य रचना में ही कुशल हूँ, मैं तो सब कलाओं तथा सब विद्याओं से रहित हूँ।
आखर अर्थ अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना, भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गुण विविध प्रकारा। नाना प्रकार के अक्षर अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों के अपार भेद और कविता के भांत भांत के गुण दोष होते हैं। कवित विवेक एक नहीं मोरे, सत्य कहाँ लिखे कागद कोरे। इनमें से काव्य संबंधी एक भी बात का ज्ञान मुझ में नहीं है, यह मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथ पूर्वक सत्य सत्य कहता हूँ। भनित मोर सब गुण रहित, विश्व विदिते गुण एक, सो विचार सुन है सुमिते, जिनके बिमले विवेक। मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्ध एक गुण है, उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष जिनके निर्मल ज्ञान है इसको सुनेंगे। बोलो सियापत राम चंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय।